Good afternoon, one and all present here. This is Ranjit Gowda, your host for today. And I would like to thank Mr. Ram for making me a part of Wings to Bollywood and to be associated with such a great people out here and to be within this people, whoever are present over here. So, firstly, going forward, I would like to heartily welcome all the guest of honors for today, all the directors and producers who have been associated and who are present today. So, renowned directors and producers who have made films on social issues, like Mr. Pawan Kumar, who have made films like Brinda and Kareem Mohammed, which got 28 national, international awards and many more. K. Rathre, who have made movies like Desires of Heart, who was nominated for Cannes Film Festival. Jitendra Sairaj, movie like Racism, which is awarded in New York Film Festival. Sandeep Sharma, Satyangi, which is awarded for National Film Festival from Indian government. Jagjeevan Ram Pasi, which the movie such as... Hello? Blind Window, which is awarded in Mumbai Film Festival in several categories. Amit Gupta, movies like Jihad, which is awarded for MP Film Festival. So the list goes on, and we would like to also thank Mr. Chinmay, Dr. Chinmay, Dr. Manoj, Dr. Singh, and also need to thank Mr. Shailesh, who is the senior most inspector in Oshiwara Police Station. So as we all know that we are here today for this platform, which is being conducted from Wings to Bollywood, which is a commercial platform for social filmmakers. As everyone knows that India is going ahead and it is growing so soon that even the social issues with that are growing ahead. So it becomes an important part of every individual to come together and to work on such social issues. And it is also important to support such directors and producers who make films on such issues. So Wings to Bollywood has come up with such a platform, which is a commercial platform for filmmakers, where Wings to Bollywood will not only support them throughout their journey, but also will help them in various factors. Such like main problem which such filmmakers face is the audience. Because there are audience, but to get that correct audience who will take that positive note from the film and will make a difference after seeing that film are very rare. So Wings to Bollywood will help to find such audience through one of the factors is the investment. Where will the investment come? So Wings to Bollywood will help in getting those investments, will also consult those filmmakers throughout their journey while making the film. 60 degree to help and support such directors and producers. And the next initiative which Wings to Bollywood have taken and which is growing tremendously in today's world is to the child suicide, which we have been seeing, and there are so many social movies which on there. And why is this growing? Because there are, when we Google or find out the reasons, there are so many reasons for this. Most of the reasons are the family problem which they face, because children are nowadays are very strong, and when they see everything around them. So this is one of the major issue, and they go into depression and they commit suicide. Every year 3,000 children below the age of 15 years commit suicide. Imagine when we were 15 years of age, we never got this thought of committing suicide, or we were not even aware what suicide was. Committing suicide, which is one of the dangerous things which would any one of us would think to commit. So Wings to Bollywood have come up with a program for children which is free of cost, where the personality of the children would be developed through various games or various skits we would be doing with children, so that there would be a communication gap which is there, that to eradicate that gap. Because being an individual or being an adult, we need that friend with whom we can share each and everything. So even children, with children we need that friend, and it's our duty as an individual to be that person and to communicate with children so that they share each and everything. So I would want to show you guys a video on this suicide, children's suicide.
So as you can, guys can saw everything in the video that. So whoever parents who are here, so they should apply all these tips which have been shared in the video. As children are the future youth of India, so we need to. I would like to call Mr. Vikrant on the stage to share some few words on this meeting. Hello. थैंक यू सो मच दोस्तों की इतनी गर्मी में आप लोगों ने आपका कीमती वक्त यहाँ पे दिया और यहाँ पे आए सारे ड्राइवर तीन साल पहले के रिजल्ट जो थे आज तीन साल के बाद में सब कुछ रिजल्ट वक्त के साथ बदलते जा रहे हैं और नई नई डिमांड्स आ रही है नए नए प्रेशर्स आ रहे हैं और जो तीन साल पहले मैंने मुंबई महानगर पालिका मुंबई पुलिस और काफी टीचर्स की मदद से कुछ चीजें मैंने डिजाइन की थी लेकिन मैं कहीं ना कहीं उस मकाम तक नहीं पहुंच पाया और लोगों में बदलाव लाने के लिए काफी इम्पैक्टफुल एक माध्यम की तलाश थी इसलिए मैंने विजय ठाकुर मैडम को एक लेटर डिस्पैच किया कि मुझे कुछ बदलाव की मदद दी जाए मुंबई पुलिस की मदद से साइकेटिस्ट डॉक्टर की मदद से कुछ चीजें डिजाइन की और हम लोग ने एक चाइल्ड प्रोग्राम अरेंज किया है जिस प्रोग्राम का नाम दिया है हम लोग ने पॉजिटिव ब्रेन प्रोग्रामिंग और जो पॉजिटिव ब्रेन प्रोग्रामिंग है ये अभियान सारे स्कूल्स और कॉलेजेस में फ्री ऑफ कॉस्ट रिंचू बजट कंडक्ट करेगी जिसके अंदर ब्रेन की पॉजिटिव प्रोग्रामिंग लाइफ की कीमत क्या है और एक्टिंग के माध्यम से हम छोटे छोटे स्किट्स छोटे छोटे डायलॉग्स के जरिए हम बच्चों को मोटिवेट करेंगे जिसमें डिप्रेशन से लड़ने के लिए जो जिंदगी की जो सच्चाइयां है उस सच्चाई से रूबरू किया जाएगा एक वर्कशॉप होगा जो 3 महीने कंडक्ट किया जाएगा जिसके अंदर एवरी संडे ये वर्कशॉप पेरेंट्स और टीचर्स के लिए जाएगा और इसके लिए ब्रह्मा महानगर पालिका मुंबई पुलिस ने काफी हद तक तो मुंबई पुलिस की मदद से और डॉक्टर्स की मदद से कुछ चीज़ें हमने डिज़ाइन की है जो एवरी संडे मुंबई के मैक्सिमम स्कूल्स में कंडक्ट होने वाली है और मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ जो डायरेक्टर्स यहाँ पे आए हैं कि अगर आपके दिमाग में कुछ चीज़ें आती है कि जो इम्प्लीमेंट्स होनी चाहिए और वो इम्प्लीमेंट्स हम स्कूल्स कॉलेज तक पहुँचाने में हम आपकी मदद करेंगे तो अगर आपके दिमाग में कुछ ऐसी बातें आती है और मैं ये अवार्ड विनिंग डायरेक्टर्स को सिर्फ इसीलिए इन्वाइट किया हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं आप लोग भी सोशल इशू से कनेक्टेड हो और आपके सॉल्यूशंस को हम लोग बीएमसी के डॉक्टर्स की मदद से हम ये स्कूल तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे ये तो रहा चिल्ड्रन सुसाइड का पार्ट लेकिन जो प्रॉब्लम्स मैंने फेस की जैसे कि मैंने सच एक मूवी बनाई पवन जी यहाँ पे आए हुए हैं जिनका बहुत बड़ा योगदान रहा इस फिल्म बनाने में इस मूवी को रिलीज करने में काफ़ी दिक्कतें आई मुझे क्योंकि सोशल इशू पर जो फिल्में बनती है एक तो स्क्रीन्स अवेलेबल नहीं होती है दूसरी बात अगर स्क्रीन्स अवेलेबल हो जाती है तो ऑडियंस वहाँ तक पहुँच नहीं पाती है इसलिए हम लोगों ने ग्राउंड लेवल पे उनका सर्वे करना स्टार्ट कर दिया और अराउंड 140 से भी ज़्यादा एनजीओ से हम लोगों ने टाई अप कर लिया रोटरी क्लब लाइन्स क्लब इनका बहुत अच्छा योगदान रहा तो आगे के लिए हमारी प्लानिंग्स ये है कि अगर आप सोशल इशू पर फिल्में बनाते हो तो विंग्स ऑफ बॉलीवुड इनको किसी भी प्रकार का कमर्शियल इन्वॉल्वमेंट ना होते हुए हम लोग उनका पीएनए करेंगे पीएनए के लिए जो फंडिंग है वो गवर्नमेंट से सरकार से कहीं ऐसे सेक्टर से अरेंज की जाएगी जो नॉन रिफंडेबल होगी जिसका प्रेशर फाइनेंशियल प्रेशर फिल्म मेकर्स पे बिल्कुल भी नहीं आएगा उन तक ऑडियंस लाने के लिए स्कूल कॉलेजेस और एनजीओ के जरिए हम उन ऑडियंस को वहाँ तक लेके आएंगे क्या कि फिल्म मेकर का एक सपना होता है कि उनकी फिल्मों के लिए ऑडियंस क्रिएट की जाए क्योंकि जो फिल्में ऐसी बनती हैं जिनके अंदर एक एंटरटेनमेंट पार्ट होता है करोड़ों रुपए का उसके अंदर इन्वेस्टमेंट होता है कि जिसकी मेकिंग कॉस्ट 50 करोड़ होती है उसके अंदर एंटरटेनमेंट होता है 50 करोड़ उसकी अराउंड मेकिंग प्रमोशन के ऊपर कॉस्ट होती है लेकिन जो छोटी बजट की फिल्में बनती है लेकिन उसका मुद्दा बहुत बड़ा होता है उनके लिए काफ़ी दिक्कतें आती है स्क्रीन्स और प्रमोशन के लिए तो ये सारी जिम्मेदारी विंग्स ऑफ बॉलीवुड के जरिए हम लोग काफ़ी एनजीओ से एसोसिएट करके और गवर्नमेंट के एसोसिएशन में हम लोगों ने अरेंज की है तो मैं आप सभी लोगों को रिक्वेस्ट करता हूं अगर आप सोशल इशू पे कोई फिल्में बना रहे हो तो आपके जो मुद्दा है मुद्दे के अनुसार अगर आप एक बार कंसल्ट करते हो तो उसके लिए पीएनए कितना हो सकता है कितना अरेंज होना चाहिए आपकी मेकिंग कॉस्ट क्या होनी चाहिए ये सारी चीज़ें
विदाउट एनी कमर्शियल इवेंटिंग आपके लिए प्रोवाइड की जाएगी। बस मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहूँगा अभी। This is something which is something very different. Yes, ma'am. As you said, I am Salman Khan ka event, couple of movies, couple of project. This is something very new for me. And sir, Pawan sir, I will just add on to you. You said a wonderful thing that humko parallel cinema or commercial cinema mein what difference humko understand karna. We people are into corporate financial. We do be financial. We need to understand people like you. The project what he has got it. आज आपने बात बोली कि सिर्फ 50 लोग हैं, जतिन सर ये जल्दी 500 नहीं 5000 हो गए। टेक माय वर्ड, यू नो, एंड एज आई सेड, चाइल्ड सुसाइड जो हम टॉपिक पे बात कर रहे हैं, यू नो, ये सोच के कितना एक डरावना सा लगता है, व्हाट एग्जैक्टली पीपल आर गोइंग थ्रू। आज हमी वी मे बी यंग पीपल टू अंडरस्टैंड दिस, बट ये जो चीज़ हमने शुरू की है, वी नीड टू फोकस ऑन दिस इन अ वेरी गुड वे। नाउ आई एड ऑन, यू नो, देखो योर पीपल आर वेरी ब्यूटीफुल, आप लोग जिंदगी हमसे बेहतर समझते हैं। आज आई हैव अ सेटअप इन सिंगापुर, आई बीन टू मलेशिया, आई बीन टू इंटरनेशनल थिंग। सलमान खान का प्रोजेक्ट फंड करना बहुत आसान था, ये प्रोजेक्ट के लिए वी नीड कपल ऑफ डिफरेंट काइंड ऑफ माइंड। आई कैन अंडरस्टैंड द वे यू आर लाफिंग, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग सर, फॉर दिस वी डोंट नीड पीपल हु आर इंटरेस्टिंग, वी नीड पीपल हु आर इंटरेस्टेड। इट मेक्स सेंस, वी हैव ऑल ब्यूटीफुल पीपल लाइक ओवर हियर, नो वी हैव सम drawings, we are looking for some directors, producers, corporate se mai aa gaya. So what I'm trying to say, in a very different, very simple presentation, aaj hum log ye 50 hai, 50 se 500, 500 se 5000 honge hum. So we need to keep the niche what you understand. And sir, ye jo topic hum log liya hai, child society, ye soch ke kitni ghabrahat hoti hai, you know, ye soch ke ek parent samajh sakta hai. Abhi, you know, doctor saab ne bahut achhi baat bola ki we all are working parents, हम घर पे नहीं होते थे, बच्चों को पैसे दे देते, मुझे सभी लगी आप मुझे ही बोल रहे हो, वी डू लाइक दैट, वी डू बिकॉज यू डोंट हैव टाइम। एनीवेज आई वोंट टेक मच टाइम, बट आई सेड दिस इज अ वंडरफुल स्टार्ट वेयर वी कैन गो अहेड, एंड आई सी टू इट विक्रम साहब दिस बॉल गोज रोलिंग एंड वी टेक दिस थिंग टू अ डिफरेंट लेवल। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। फिल्मों की बात हो रही है, इसमें मुझे बहुत कम नॉलेज है, लेकिन जहाँ तक मेरी जानकारी है, विक्रांत मोरे जी बहुत सेंसिटिव मुद्दा उठाए इसमें, जो कि लोगों को दिल को टच करने वाला मुद्दा है, लेकिन बात यह है कि मुद्दा लोगों तक पहुँच नहीं रही है। लोगों तक पहुँचने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या करना चाहिए, क्योंकि मुद्दा जो है बहुत गंभीर है, आज के समाज में बहुत ही सेंसिटिव मुद्दा है, और हर घर के बाजू में क्राइम होता है, पता चलता है कि कोई बच्चा जो सुसाइड किया है, कोई कुछ तो कुछ हुआ है, लेकिन हम उसको डीप में नहीं जाते, ना तो उस फैमिली से मिलते हैं, ना तो उसको पहचानने की कोशिश करते। लेकिन मोरे जी ने मुझे, जैसा मैं इनका फैमिली डॉक्टर हूँ, इन्होंने लोगों को घर में जाकर ये मुद्दा उठाया है, अंदर तक घुसकर, स्कूल में जाकर, टीचर को मिलकर हर मुद्दे को टच किया है। तो इसके लिए मैं बहुत विक्रांत मोरे जी बहुत बहुत बधाई देता हूँ, और वानसवाली जी को भी बधाई देता हूँ। ये मुद्दा बहुत बड़ा है, मेरे दिमाग में ऐसा है कि ये जैसा बहुत सारी चीज़ वायरल हो जाता है, बोलते वायरल हो गया, इस मुद्दे को वायरल करना ज़रूरी है। अगर ये मुद्दा वायरल हो जाएगा, हर बंदे के मोबाइल में अगर इसका जो 14 टॉपिक्स था संदेश, अगर वो पहुँचेगा हर व्यक्ति, फिल्म टू बॉलीवुड है क्या और ये करना क्या चाह रहा है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि हम उस टॉपिक को कन्वर्ट कैसे करेंगे और मोबाइल तक पहुँचेगा कैसे। मोबाइल तक पहुंचना बहुत जरूरी है, अब क्योंकि अब टीवी बहुत जरूरी है, जब मोबाइल में पहुंच जाएगा तब लोगों को पता चलेगा विंग टू बॉलीवुड करना क्या चाहता है। और दूसरा टॉपिक है सुसाइड, अब डॉक्टर की भाषा में सुसाइड है क्या, सुसाइड एक टेंडेंसी है जो इम्पल्स, वो क्यों आता है इम्पल्स, सुसाइड जस्ट लाइक इम्पल्स, इम्पल्स क्या है, इम्पल्स क्यों आता है, इम्पल्स क्यों आता है, इसका वजह यह है कि सरकम जो सामाजिक कंडीशन ऐसी बनती है कि बच्चे के अंदर से लेकर बूढ़े के अंदर तक इम्पल्स ऐसा आता है कि वो सुसाइड कर ही देगा, और उसके लिए वो कंडीशन कहाँ से बनेगा,
उसके जिम्मेदार कौन है, माँ बाप है, टीचर है, पेरेंट्स है, फ्रेंड है, दोस्त है, जो भी। अब ऐसे माहौल का बनाया जाता है, वो माहौल में बच्चा जाता है, अब उसको लगता है कि नहीं मुझे इग्नोर किया जा रहा है, मुझे उससे दूर किया जा रहा है। फिर एक भी भाषा में बोलते हैं ब्रेकअप ऑफ पैचअप, जो वो कंडीशन जब आती है लोगों को, उस समय जो ऐसी टेंडेंसी हाई लेवल पहुंच जाएगी कि अब मुझे कुछ करना है, करेगा क्या, क्योंकि उस समय क्या होता है लोग उसका साथ छोड़ देते हैं, वो अकेला हो जाता है बंदा। और ये तो फिल्म की बात हो गई। और जिसे टीचर, जब टीचर कोई बच्चा पीछे हो जाता है, पढ़ने में कमजोर होता है, टीचर की लाइन में क्या होता है, उसको छोड़ दिया जाता है, उसको अवॉइड करते हैं। हर क्लास में 100 बच्चे रहते हैं, 5 बच्चों को पढ़ाया जाता है, उसी पूरी क्लास चलती है। 5 बच्चे पढ़ लिए तो लगता है पूरा क्लास पढ़ लिया। आई एम राइट, यही हकीकत है। 5 बच्चों को पढ़ा के मतलब 95 बच्चों को छोड़ दिया जाता है। अब उसमें से 5 बच्चा ऐसा रहता है बहुत पीछे है, और 90 में भी नहीं आता। अब वो बच्चे की टेंडेंसी अलग कन्वर्ट होगी, वहाँ से कन्वर्जन चालू होता है लोगों में, फिर दिमाग में ये आता है। कुछ बच्चे उसमें नशे में चले जाते हैं। अब नशे में जाने वाला बच्चा को इम्पल्स जल्दी आएगा, क्योंकि वो नशा कर रहा है। अगर उसको इम्पल्स आएगा तो उसको सुसाइड करने के लिए टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि किसी भी लेवल पर जाकर सुसाइड कर लेता है। अभी मेरे पास, मैं तो जीपी छोटा डॉक्टर हूँ, मेरे पास एक बच्चा आया था जस्ट 2 दिन पहले, तो माँ से झगड़ा हुआ। वो बच्चे को कुछ वाइटन वगैरह टाइप का कुछ नशा होता करता है, वो बच्चे ने एक फ्लोर से जंप मार दिया। छोटे से मेरा क्लिनिक संघर्ष साकिनाका में है, तो वहाँ से जंप मार दिया, उसके बच्चे का फ्रैक्चर, दोनों पैर टूट गया। अब वो माँ उसका सेवा कर रही और इलाज करा रही, लेकिन वो बच्चे के अंदर अभी, वो बच्चा जो 14 ईयर केस का है, वो जस्ट लाइक सुसाइड केस में ही जाएगा। लेकिन वो बच्चे के अंदर इतने सडन इम्पल्स आया कैसे, क्योंकि अगर वो नशा नहीं किया होता, अगर वो नशा नहीं किया होता तो वो इम्पल्स जो है स्लो रहता। जहाँ तक मेरा जानकारी है, मैं तो बहुत इतना जानकार नहीं हूँ, अगर वो नशा नहीं किया होता तो इम्पल्स स्लो रहता है और वो एक्शन नहीं करता था। लेकिन वो नशे में वो एक्शन इतना फास्ट हो गया, उसको कुछ सोचने का टाइम नहीं मिला कि वो तुरंत ही कर डाला। तो इस मुद्दे पर ये सब बात करना जो है बहुत बड़ी बात है। और मोरे जी ने इस मुद्दे को जो इतना गंभीरता से टच किया है, बहुत जमीनी लेवल पर जाकर टच किया है। मैं जहाँ तक जानता हूँ, इन्होंने हर कॉलेज में, जो आजू बाजू में कॉलेज स्कूल थे, वहाँ पे जाकर अकेले ही जाके बाइक उठाते थे, जाते थे और टच करके आते थे, भाई ये क्या हो रहा है, लोगों से बात करते थे, मुद्दे पर बात करते थे। मतलब इन्होंने 3-4 साल से लगातार संघर्ष किया है। तो मैं ये समझता हूँ जो इनको मिलना चाहिए अभी तक नहीं मिला है। अभी तो मैं उम्मीद करता था कि मैं आऊँगा मोरे जी, वहीं से नाम पूछूंगा, पता चलेगा नहीं वहाँ प्रोग्राम हो रहा है, मैं ऐसा उम्मीद कर रहा था। लेकिन अब मैं आया, मुझे ढूंढना पड़ा, तो मुझे तकलीफ हुई, अभी लग रहा मुझे ढूंढना पड़ेगा। तो मैं ये चाहता हूँ मोरे जी बहुत बड़े आदमी बने, और वहां से जब मैं पूछूं तब पता चले कि नहीं वेंट टू बॉलीवुड यहाँ पे है।